नमस्कार, बिहार मिथिला न्यूज के इस विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं तलत परवी। 2024-25 का सेशन स्कूलों में क्या बच्चों और अभिभावकों को संतुष्ट कर पाएगा, इसी पर हमारा विशेष कार्यक्रम है, जिसके साथ आज हम आपको दिखा रहे हैं मॉन्ट समर कॉन्वेंट स्कूल लहरिया सराय का, जहां बच्चों को होमवर्क और फीडबैक उनके अभिभावक तक को दी जाती है। छात्रों को एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज के अलावा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के प्रति मैनेजमेंट कटिबद्ध है। देखें एक रिपोर्ट, क्या कहते हैं छात्र और शिक्षक। Myself मानस कुमार मिश्रा, आई एम फ्रॉम क्लास 8। आई एम फ्रॉम माउंट समर कॉन्वेंट स्कूल और टुडे आई एम हेयर टू टॉक अबाउट आवर स्कूल फैसिलिटीज। आवर स्कूल प्रोवाइड अ वेरी ग्रेट फैसिलिटी अकॉर्डिंग टू द मॉडर्न स्टडीज। आवर स्कूल इज ऑल्सो प्रोवाइडिंग अस मॉडर्न स्टडीज लाइक फॉर कंप्यूटर्स। वी हैव स्मार्ट क्लासेज इन विच वी स्टडीड अ लॉट मोर। वी नो अबाउट एवरी अदर काइंड इन साइंस। वी ऑल्सो यूज आवर स्मार्ट क्लास टू take our lab classes in a computer. We also have computer in our school. Our school provide us a very unloaded, means very calm and composed kind of study. Thank you. Myself Sarah Fatma and I am the student of Mount Summer Convent School and I am studying in class 8. Sir, our teachers always motivate us and the problems that we face on our homework, they also solve, and whenever we ask other time, they also give the solution for the questions. Good morning everyone, myself Shalivach. I read in Mount Summer Convent School and I'm in class 8. I have entered in this school in class 7th and this school is very good. We participate in many kind of activities and they support us with everything. Our teachers are very good. We have many facilities right here. We can speak whatever we want. They support us and they also make sure that we feel comfortable here, and the management is very good and we are feeling very good here. Thank you. Myself Rohini Kumari and my school name is Mount Summer Convent School. I read in class 8. I have been studying here since class LKG. Teachers are here are so supportive. They always help us to learn more and more. Even they encourage us to participate in extracurricular activities. Recently we have participated in NVHS, the North Vihar Horticulture Society, the flower show, and we even get the prize and all. We have a computer teacher, Shubham Mishra sir. He is such an excellent teacher. He taught us a computer in a really well mannered way. From standard 8A, I am studying Mount Summer Convent School. I had been studying here since 2 years and I received such good quality of education, such as and different types of games also. In the education, my last performance was 94% by the good quality of education and by the support of the teachers also. Yes, sir, I want to say that you can admit it by, if you want to do something better, you can choose this school, because there are many events to participate in and to perform your programs and your performances to get your qualities. Suraj Kumar Jha, I did in Mount Summer Convent School in class 8. The teaching is in very good method. The teaching is in play method. हमारे यहाँ पे अच्छे से पढ़ाई होती है। सब टीचर सब हमसे अच्छे से डाउट सब पूछते हैं। स्कूल की व्यवस्था भी बहुत अच्छे से है। यहाँ पे ब्लैक बोर्ड सब अच्छे से हैं। उसके बाद हमें कुछ भी किसी भी सब्जेक्ट में डाउट लगता है तो मैम पूछने के लिए आती है, आपको किस सब्जेक्ट में डाउट है तो आप हमको खुल के बताइए। हम लोग उनको बताते हैं, उसके बाद उनमें हम लोग को सुधार मिलता है उस सब्जेक्ट सब में। जैसे कि अभी फिजिक्स में हो रहा था, उसके बाद हम लोग को उनमें सुधार मिला। उसके बाद स्कूल में हमें पानी की भी अच्छी व्यवस्था मिलती है, जैसे गर्मी के टाइम में स्कूल में लंबी कतारें होती है और टीचर सब उसको अच्छे से मैनेज कर पाते हैं। उसके बाद हमारे टीचर जो है वेल एक्सपीरियंस्ड और स्टेबल टीचर होते हैं, ज़्यादा दिन तक रहते हैं और अच्छे से पढ़ाते भी हैं और हमारा अच्छे से ख्याल रखते हैं और हमें इस तरह से पढ़ाते हैं कि लगे कि हाँ हमें कुछ डाउट सब नहीं रहा है। थैंक यू। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कोई ऑफर या किसी तरह का आप प्रलोभन अगर पेरेंट्स को देते हैं
तो वो सब आज के ज़माने में सही नहीं होता है, क्योंकि ऑफर वाली चीज़ या जो लुभावने वाली चीज़ जो होते हैं बस एक अट्रैक्शन का पॉइंट होता है। ऑल ग्लिटर्स आर नॉट गोल्ड, ये कहावत भी सही है। तो इसलिए हम लोग 100% 24 कैरेट पर विश्वास रखते हैं, और 24 कैरेट के लिए आपको पे करना पड़ता है। हम लोग पहले बच्चे को टेस्ट लेते हैं, टेस्ट लेने के बाद फिर आकलन करते हैं कि यस ही इज़ कैपेबल फॉर क्लास 1, 4, 2 एनी क्लासेस, देन वी कैन एंड पेरेंट्स कैन जस्टिफाई, पेरेंट्स कैन सी देयर परफॉर्मेंस कि यस ही इज़ कैपेबल फॉर क्लास 2 सर, देन हम लोग 2 में उसका एडमिशन लेते हैं। तो इस तरह की भावनाओं से हम लोग ये नहीं किसी तरह का ऑफ़र देते हैं, फ्री एडमिशन वगैरह नहीं करते हैं। हम लोग यहाँ कंप्लीट फिक्स चार्जेस हैं और वन टाइम ही लेते हैं, ना कि फिर हम नेक्स्ट सेशन में हम बच्चों से कोई ग्रीवांसेज एडमिशन चार्जेस नहीं लेते हैं। हाँ, एग्जामिनेशन फीस वगैरह जो हुआ वो चार्ज हम लोग करते हैं, पहलू है। अगर अनुशासन नहीं होगा तो बच्चे शिक्षित नहीं कर पाएंगे, वो शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहला प्रायोरिटी वी आर गिविंग ऑन डिसिप्लिन। इफ़ स्टूडेंट्स विल नॉट डिसिप्लिनड देन दे विल नॉट गेट प्रॉपर गाइडलाइन, प्रॉपर ट्यूशन, प्रॉपर एकेडमिक एंड उन सभी बच्चों से मैं यही दरख्वास्त करता हूँ कि डिसिप्लिन, और पेरेंट्स से भी कहता हूँ कि बच्चों को सबसे पहले डिसिप्लिन बनाना सीखिए, अनुशासन में रखने का कोशिश कीजिए, उन्हें मोबाइल से दूर रखिए, क्योंकि मोबाइल बहुत ही घातक है आपके बच्चे का पढ़ाई, आपके बच्चे का एकेडमिक को डिस्टर्ब करने में वो सफल होता है। हाँ, अगर आपको बच्चों को कुछ बताना हो, कुछ दिखाना हो, तो खुद आप अपने सामने में मोबाइल का यूज़ करवाइए, क्योंकि आज के डेट में सोशल मीडियाज वगैरह सब इतना ज़्यादा है, किसी को प्रलोभन हो जाता है कि हम भी सोशल मीडिया में जाएं, और एक बार एंट्री करने पर बच्चे फंस जाते हैं, कई ऐसे गेम्स वगैरह सब के शिकार हो जाते हैं कि बाद में पछताना पड़ जाता है। ऑलराउंड डेवलपमेंट के लिए उन्हें प्लेटफॉर्म की ज़रूरत पड़ती है, तो प्लेटफॉर्म के लिए जिला स्तर पर हम लोग हमेशा जिला प्रशासन का प्रोग्राम में हमेशा एक्टिव रहते हैं। किसी भी तरह का एक्टिविटी सोशल वर्क के संबंध में हो, कुछ अवेयरनेस प्रोग्राम हो, उन सभी को हम अपने स्कूली बच्चों के माध्यम से हम जिला प्रशासन का सपोर्ट करते हैं, और उन तरह की एक्टिविटी को हम लोग बच्चे से करवाते हैं कि सो डैट कि बच्चे में उस तरह का अवेयरनेस हो, और अपने पेरेंट्स को, अपने समाज को, अपने अगल बगल घर परिवार को, सभी को वो उसमें इन्वॉल्व करें। तो ये हम लोग का प्रायर कोशिश रहता है, आए दिन हम लोग करते रहते हैं, चाहे प्लांटेशन करवाना हो, चाहे अभी मद्यपान निषेध के लिए रैली निकलवाना हो, या फिर किसी भी तरह का अवेयरनेस प्रोग्राम, प्लास्टिक का ग्लोबल वार्मिंग को देखते हुए अवेयरनेस प्रोग्राम करवाना हो, तो इन सब तरीकों का प्रोग्राम हम लोग बराबर करवाते हैं। इससे बच्चों में ऑलराउंड डेवलपमेंट के साथ साथ एक अपनी ड्यूटीज़, अपना कर्तव्य समझने का बोध होता है, उन्हें एहसास होता है कि यस वी कैन डू। आज के दिन में तो कंप्यूटर आम बात हो गई है, बच्चे जन्म लेते ही जो है सो उनका ब्रेन कंप्यूटर का होता है। आप एक साल के बच्चे को भी अगर देखिए तो अगर मोबाइल आप दे दें तो वो उसके प्रति अट्रैक्शन बढ़ जाता है। तो ये तो अब दिनचर्या हो गया है, डेली रूटीन लाइफ में आ गया है। तो कंप्यूटर का नॉलेज के लिए हम लोग बच्चे को लैब तो देते ही हैं, लैब के साथ साथ स्पेशली आईटी टीचर जो होते हैं वो बच्चे को आप थ्योरी के साथ साथ लैब को अच्छे ढंग से समझाते हैं, बताते हैं, सो डैट कि थ्योरी के साथ साथ लैब अगर करवा देते हैं तो बच्चे बहुत अच्छे से उनको समझ में आ जाती है। स्मार्ट क्लासेस पे हम लोग काम करवाते हैं, तो जिससे विजुअल भी अगर बच्चे जो देखते हैं तो उनको काफ़ी समझ में आती है। आज हम अपने यहाँ पेरेंट्स टीचर मीट भी रखे हुए हैं। पेरेंट्स टीचर मीट रखने का यही कारण होता है कि हम बच्चों को एक आईना दिखा दें। फाइनल एग्जामिनेशन बहुत ही नज़दीक होने वाला है, मार्च में एग्जामिनेशन होगा बच्चों का, तो उससे पहले बच्चों का जो सिलेबस कंप्लीट है उसके आधार पर हम लोग
टेस्ट लेते हैं। इस टेस्ट में बच्चे अपने आप को आंक सकते हैं, पेरेंट्स को बुलवाते हैं, इवन पेरेंट्स आने के लिए जल्दी तैयार नहीं होते हैं। आपको बता दूं कि हम लोग मैसेजेस देते हैं कि पेरेंट्स आकर के अपने बच्चों का कम से कम रिजल्ट देख लें, उनकी कॉपी को फिर से देख लें कि आपके बच्चे कहाँ गड़बड़ी कर रहे हैं। उससे आइडिया लग जाता है कि हाँ, हमारे बच्चे का इंग्लिश वीक है, मैथ्स वीक है, तो उस आधार पर हम उन बच्चों को एक स्पेशल क्लासेस भी चलवाते हैं। पेरेंट्स को हम लोग बार बार मैसेज देते हैं कि अगर किसी सब्जेक्ट में बच्चों को दिक्कत है, प्रॉब्लम है, समस्या है, तो आपका कोऑपरेशन बहुत ज़रूरी है। पेरेंट्स अगर टू वे कम्युनिकेशन नहीं रखते हैं तो फिर अकेला स्कूल मैनेजमेंट कुछ नहीं कर पाता है, टीचर कुछ नहीं कर पाते हैं, क्योंकि ओवरऑल क्लासेस के बाद स्पेशल केयर भी ज़रूरी होता है। तो हम लोग टीचर को, जैसे जब बच्चे को अगर मैथ्स में प्रॉब्लम है, मैथ्स में देखते हैं कि रेगुलर वे में उसकी वीकनेस है मैथ्स में, तो टीचर एक्स्ट्रा क्लासेस के जरिए उन बच्चों को मैथ्स का सुधार करवाते हैं, उन बच्चों का इंग्लिश का क्लासेस लेते हैं। तो अगर पेरेंट्स एक्टिव नहीं होंगे तो कहाँ से हम लोग कर पाएंगे। इसलिए बार बार अनुरोध हम सभी पेरेंट्स से, अभिभावकों से करते हैं कि वो बच्चे के प्रति सजग रहें, सचेत रहें, उन्हें टाइम टू टाइम आकर के स्कूल से कम्युनिकेशन रखें और कम्युनिकेट करें कि किस तरह के आपके बच्चे का पढ़ाई चल रहा है। अगर आपको किसी भी तरह की असुविधा होती है तो डायरेक्ट यू कैन कॉल द नंबर ऑफ द स्कूल एंड वी कैन टेक डिसीजन एंड उनको सॉल्व आउट करने का कोशिश हमेशा लगी रहती है हम लोग को। धन्यवाद।